अस्सलाम वालेकुम, वेलकम बैक यूट्यूब चैनल। जैसा कि आप लोगों ने फर्स्ट व्लॉग मेरा देखा, बहुत अच्छा रहा और अब हम सेकंड व्लॉग बनाएंगे फतानी कैटल फार्म पे। और जैसा कि वो आपको लोकेशन में बता दूंगा। और अब हम वहाँ के लिए चलते हैं और ये हमारा सेकंड व्लॉग है, इसको भी ज़्यादा सपोर्ट करिएगा। और इसमें हमारे साथ हमारे भाई हैं किसान, उनसे भी आपको मिलाते हैं। जब तक के लिए अल्लाह। पहुंच चुके हैं और हमारे सेकंड व्लॉग है। फर्स्ट व्लॉग आपने देखा था, उसके व्यूज़ बहुत अच्छे आए थे। और जैसा कि हमारे और बाकी और फ्रेंड्स जो हैं वो शूट पर हैं। जब तक के लिए अल्लाह हाफिज़। अस्सलाम वालेकुम। जैसा कि हम फतानी कैटल फार्म पहुंच चुके हैं और ये वहाँ के ऑनर हैं अहमद फतानी, इनसे मिलते हैं। अस्सलाम वालेकुम। तो मालूम करते हैं इनके प्राइस के बारे में और क्या कहते हैं इनके जानवर के प्राइस क्या हैं। इसकी प्राइस अपना 4,20,000 है और वज़न में 10 मन के। आप ये वाला भी देख सकते हैं, इसके प्राइस बता रहे हैं आप 3.5 लाख। जी, इसके 3.5 लाख। और गोश्त के अंदर ये तकरीबन 6 गोश्त के अंदर तकरीबन ये 6 से 8 मन का जानवर है। माशाल्लाह ये जोड़ी है। इसके क्या प्राइस मांग रहे हैं जोड़ी के आप? इसकी जोड़ी के क्या प्राइस मांग रहे हैं आप? इसके 6 लाख रुपये। 6 लाख रुपये। और ये कितने मन का एक है इसका जानवर का गोश्त? तकरीबन 6 मन का। 6 मन का। ये आप देख लें जोड़ी, दोनों ये साथ खड़े हुए हैं। जैसा कि इनके पास बकरे भी अवेलेबल हैं और आप देख सकते हैं माशाल्लाह ये भी पल रहे हैं बकरे, बहुत अच्छे हैं। कैटल फार्म का विज़िट करा है और बहुत अच्छा कैटल फार्म है। इसका नाम फतानी कैटल फार्म है और ये 37D लांडी 1 नंबर की तरफ मौजूद है। और आप आइए, इसका विज़िट करिए, बहुत अच्छा कैटल फार्म है। हमने विज़िट करा है और थोड़े से शूट लिए हैं जो आप वीडियो में देख चुके होंगे। और बाकी प्लीज़ लाइक एंड सब्सक्राइब कमेंट्स कर दिएगा। नेक्स्ट वीडियो तक के लिए अल्लाह हाफ़िज़।